नमस्कार दोस्तों, फार्मिंग इंडिया के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। फार्मिंग इंडिया के यूट्यूब चैनल में आप सभी को कृषि, पशुपालन और लघु उद्योग के बारे में जानकारी उपलब्ध कराई जाती है। आज हम इस वीडियो में डेयरी बिजनेस कैसे स्टार्ट करें इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको देंगे। तो ये जानने के लिए आप वीडियो अंत तक देखते रहिए। यदि इससे पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें और जो पास में ही घंटे का आइकन होगा उस पर भी प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आप और हम सभी जानते हैं कि हमारे देश इंडिया में दूध की डिमांड बहुत है, इस बात पर ज़रा भी शक नहीं किया जा सकता है। हर उम्र के इंसानों के लिए और यहाँ तक कि हमारे पालतू पशु पक्षियों के लिए भी कभी कभार दूध की ज़रूरत पड़ जाती है। तो इसलिए अगर सही डायरेक्शन और सही प्लानिंग के साथ यह बिजनेस स्टार्ट किया जाए तो यह बहुत बड़ा बिजनेस बन सकता है। डेयरी फार्म में दूध देने वाले पशुओं को पाला जाता है जिनके हमें देख रेख व रख रखाव करनी होती है। वही पशु में दूध देते हैं और हम उस दूध को मार्केट में बेच देते हैं। वैसे तो दूध देने वाले बहुत सारे पशु हैं, लेकिन हमारे भारत में ज़्यादा महत्व गाय और भैंस को ही दिया जाता है क्योंकि यह बड़े पशु हैं और दूध भी अधिक देते हैं। और यही गाय भैंस के दूध की परंपरा को भारत न जाने कितने सालों से अपनाता आ रहा है, जिसमें लोग अपने शौक़ और ज़रूरतों के हिसाब से गाय और भैंस रखते हैं। मगर जो थोड़ी सी मेहनत करके अपने इस कारोबार को थोड़ा आगे बढ़ा लेता है उसके लिए यह बिजनेस ही बन जाता है और उसकी जीविका फिर अपनी दुग्ध डेयरी पर ही निर्भर हो जाती है और वह स्वावलंबी बन जाता है, साथ ही अन्य लोगों को भी रोज़गार प्रदान करता है। तो अगर आपके अंदर यह जुनून है तो आप भी यह कर सकते हैं। काम कोई भी हो, बस आपको ये दिखाना होता है कि आप किसी भी काम और लोगों से बेहतर किस हद तक कर सकते हैं, जिससे आप ज़िंदगी की दौड़ में और उससे आगे निकलते हैं। इसमें आप 4 तरह के डेयरी फार्म शुरू कर सकते हैं। चारों के बारे में आगे इस वीडियो में हम जानेंगे। उसमें से किसी एक कैटेगरी को आप चुन सकते हैं। यदि इससे पहले हमारी उपलब्ध कराई गई जानकारी आपको कुछ मदद करे तो प्लीज़ हमें प्रोत्साहन करने के लिए, ताकि हम ऐसे वीडियो और बनाते रहे, प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हम ऐसे वीडियो आपके पास उपलब्ध कराते रहे और इससे आप अवगत रहें। उन डेयरी फार्म में से एक है लघु डेयरी फार्म। इस प्रकार की डेयरी में उन्नत किस्म की 2 गायों को रखकर यह बिजनेस शुरू कर सकते हैं। इस बिजनेस को स्टार्ट करने में आपको करीब 1 लाख रुपए का खर्च आएगा। इसमें आपको 65% बैंक की तरफ से और 25% विकास निदेशालय की तरफ से लोन के तौर पर दिए जाते हैं और आपको अपनी तरफ से यह बिजनेस स्टार्ट करने के लिए 10% ही लगाना पड़ता है। इसमें पशुओं को चारा, इंश्योरेंस, बैंक लोन चुकाने के बाद आपके पास करीब 40,000 तक की सालाना कमाई हो सकती है। दूसरा डेयरी फार्म है मिनी डेयरी फार्म। मिनी डेयरी फार्म में उन्नत किस्म की 5 गायों को रखकर यह बिजनेस शुरू कर सकते हैं। मिनी डेयरी फार्म की लागत आपको करीब 2.5 लाख तक पड़ेगी। इसमें भी उसी तरह से 65% बैंक और 25% विकास निदेशालय की तरफ से आप बैंक और लोन लेके आप इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं और तकरीबन 10% के आसपास अपनी जेब से आपको पैसे लगाने होते हैं इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए। और अगर मिनी डेयरी फार्म से हम मुनाफे की बात करें तो यह करीब सालाना 90,000 रुपये तक दे देता है। तीसरा डेयरी फार्म है मिडी डेयरी फार्म। मिडी डेयरी फार्म में 10 गायों को रखकर यह स्टार्ट किया जा सकता है। इसमें आपको शुरुआत में तकरीबन 5.5 लाख रुपए का खर्च आ जाता है। इसे शुरू करने के लिए वहीं आप बैंक को विकास निदेशालय से लोन ले सकते हैं और इस डेयरी फार्म से तकरीबन आपको साल में 1,62,000 के आसपास रुपए तक का मुनाफा होगा। तो चौथा डेयरी फार्म है व्यावसायिक डेयरी फार्म। व्यावसायिक डेयरी फार्म में उच्च लागत की मिल्क डेयरी फार्म है जिसमें आपको 20 उन्नत किस्म की गायों को रखना होगा, जिसका खर्चा लगभग 15 लाख रुपए तक बैठेगा। इस प्रकार की डेयरी खोलने के लिए बैंक आपको थोड़ा ज़्यादा लोन की सुविधा देता है, यानी कि आप 75% लोन बैंक से और 15% लोन या किसी अन्य संस्था से ले सकते हैं या अपने जेब से यह खर्चा उठा सकते हैं।
तो अब जानते हैं कि हम इस बिज़नेस के लिए क्या क्वालिफ़िकेशन होनी चाहिए, क्या योग्यता होती है इस बिज़नेस को करने के लिए। इसमें खुशी की बात यह है कि इस बिज़नेस को हर वर्ग और हर उम्र का व्यक्ति शुरू कर सकता है, जिससे आपके पास किसी डिग्री का होना ज़रूरी नहीं है। यदि आप इच्छुक हैं तो अपने नज़दीकी नेशन डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट NDRI से कुछ दिनों का प्रशिक्षण भी ले सकते हैं। तो ये थी एक बेसिक जानकारी। यदि आप शुरू करना चाहते हैं तो कुछ भी काम ज़मीनी तौर पर करने से पहले अच्छी प्लानिंग कर ले, चाहे आपको प्लानिंग में 2 महीने ही क्यों न लग जाए। यदि कोई सवाल हो तो कमेंट में पूछ सकते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कीजिए अगर कोई सवाल हो तो। यदि हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए ताकि वे भी इस जानकारी से कुछ मदद ले सकें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो के नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और जो घंटे का आइकन आएगा उसको भी दबाइए ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। क्योंकि फार्मिंग इंडिया के यूट्यूब चैनल में हम कृषि, पशुपालन तथा लघु उद्योग के बारे में जानकारी आप सभी को उपलब्ध कराते हैं। तो कृपया इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।